बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। अक्सर फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में स्पिन के वक्त ड्रम टब के किनारों से टकराता है और जैसे ही टब वाइब्रेशन स्विच को टच करता है तो डिस्प्ले पे एरर शो हो जाता है। यहाँ पर भी हायर की वॉशिंग मशीन को ऑन किया है। अब इसको स्पिन मोड पर ले जाएंगे। टब में जितना भी पानी है वो ड्रेन पाइप के ज़रिए निकल जाएगा। टब से तमाम पानी निकलने के बाद ड्रम घूमना शुरू हो जाएगा और जब ये बहुत ज़्यादा स्पीड से घूमता है तो ये वॉशिंग मशीन के किनारों से टकराएगा, जबकि ये ड्रम कपड़ों से खाली है। जैसा कि ये आवाज़ आप सुन सकते हैं। ये मसला ज़्यादातर सस्पेंशन रॉड का होता है। इनको तब्दील करने के लिए वॉशिंग मशीन के टॉप कवर के स्क्रूज़ को खोलना है। स्क्रू ड्राइवर की मदद से बैक साइड के दोनों स्क्रूज़ को खोल लें। अब फ्रंट साइड पर रबर सील को हटाकर दोनों स्क्रूज़ को खोल लें। डिस्प्ले पैनल को निकालें। यहाँ पर भी दोनों साइड पर दो स्क्रूज़ हैं, इनको भी स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोल लें। अब टॉप कवर को ऊपर की तरफ उठाएं। यहाँ पर चारों सस्पेंशन रॉड नज़र आ रहे होंगे। दो फ्रंट साइड पर येलो कलर में हैं और दो वाइट कलर में बैक साइड पर हैं। अब इन नए सस्पेंशन रॉड को प्लास्टिक पैकिंग से निकालें। अब इन चारों सस्पेंशन रॉड को एक एक करके निकालें। रॉड को पकड़ के सबसे पहले हेड को फ्रेम से निकालें, फिर रॉड को नीचे करके टब के साइड से निकाल लें। अब नए रॉड को नीचे ले जाके टब में फिट करें और फिर रॉड के हेड को फ्रेम में ऊपर करके लगा दें। इसी तरह बाकियों को भी एक एक करके लगाते जाएं। येलो कलर वाले सस्पेंशन रॉड फ्रंट साइड पर लगाएं और वाइट वाले सस्पेंशन रॉड बैक साइड पर लगाएं, जैसा कि वीडियो में दिखाया गया है। अब टॉप कवर को वापस फ्रेम में रखें। डिस्प्ले पैनल को हटाएं और दोनों स्क्रू को स्क्रू वाली जगह पे लगा के स्क्रू ड्राइवर की मदद से टाइट कर लें। अब डिस्प्ले पैनल को उसकी जगह पे बिठा दें। यहाँ पर भी दोनों स्क्रू को स्क्रू ड्राइवर की मदद से टाइट कर लें। अब दोनों स्क्रू पर रबर सील भी लगा दें। इसी तरह बैक साइड पर भी दोनों स्क्रू को स्क्रू ड्राइवर की मदद से टाइट कर लें। अब आपने वॉशिंग मशीन को ऑन करना है और स्पिन मोड पर ले जाना है। ड्रेन पाइप से पानी निकलने के बाद ड्रम घूमना शुरू हो जाएगा। आपने देखा कि ये मसला सस्पेंशन रॉड का ही था और ये काम आप खुद भी अपने घर बैठे कर सकते हैं। और ये मसला आता क्यों है? इसकी वजह यह है कि हम कपड़ों की कैपेसिटी वॉशिंग मशीन की कैपेसिटी से ज़्यादा कर देते हैं, जिस वजह से लोड ज़्यादा हो जाता है और सस्पेंशन रॉड काम करना छोड़ देते हैं। ये आज की वीडियो थी। इंशाअल्लाह ताला एक नई वीडियो के साथ फिर हाज़िर होऊंगा। अल्लाह हाफिज़।